So let's proceed with the slides, okay? Meanwhile, if you have any query or question, just type in the comments section so that I'll get to answer them. Okay, so welcome to the lecture 3 of packaging and design. And today we are going to cover the topic sustainability. Now, sustainability, we need to ask and we need to explain what sustainability is. So sustainability, in order to understand the sustainability, we have to understand various systems of our lives. Now, you must understand that life systems are of two kind. One is the internal systems, which in this case, human beings have various systems, and the other is the external systems to the human being, or external system that exists beyond the human body. So that is what we call the external system. So let's first discuss about the internal systems. Internal systems refer to the human body's inside system, which is basically the physiological system, psychological system, and physiological system both. Psychological systems are based on the beliefs, thinking, and emotions, and various aspects of thinking has to do with mind, whereas the physical or physiological system consists of both mind and biological health of the human being as well. There are various systems that exist in the human body, for example, respiratory system, cardiac system, central nervous system, various digestive systems, and various other systems that exist. And these all systems exist inside the human body. And there are various systems. When we get to discuss about systems, we have to think about, I did get to talk about the definition of a system, which is an interconnected, interrelated, interdependent component forming an integrated whole. An interconnected, interrelated, interdependent component forming an integrated whole is called a system, which means that all the parts of a system has to interact with one another, have to be dependent on one another, have to be related to one another, and have to be dependent on one another, so that if one part moves or one part does its job, it gets passed on the things to the other part, and that's how all the parts are connected to one another, and in a way it creates an entire system. So when we say life system and we talk about internal human system, human bodies consist of various systems that exist inside the human body, so we call them human system. So this is what we call the internal human systems, and then we have the external system, which lies beyond the human body. Which lies beyond the human body, which is what we call the ecological systems. Now, in ecological systems consist of the living being and the interaction with the environment. Now, ecological system consists of air, soil, water cycle, food chain, botany, zoology, life circles of living things, how it gets born, how it matures, and how it reproduce and dies. Now, these are basically the life cycles of both the animal and the human being. So, and then we have earth sciences, the changes that happen in the land, in the earth system, in the various crust, how the lands are formed, how the rivers are found, ponds are formed, and if the earthquakes happen, what changes it brings to the inside and outside the earth crust, so and how it would changes the lifestyle of an animal or a plant or various species. So this is what we call the earth sciences.
And this is the entire studies of all these regarding the changes that happens in the earth and how the animal and the plant life cycle changes and how the food changes emerges and various food changes takes place over the course of time and how the air, soil and water cycle are basically emerges. So these are all basically part of the ecological system in which the human being or the living being interacts with its environment, whether it's air, whether it's water, whether it's earth, whether it's soil, whether it's various animals. So these we are basically a part of a big ecological system that exists on this earth. Any question, any query so far? Okay. So in the external system, one is the ecological system, and the others are various systems which exist as we progress as human beings. This is something which is known as the economic systems. Economic system deals with the various financial systems, monetary systems, trading and business, and this land, labor, and capital, and various distribution of the goods and services. And monitoring of the demands and how the human beings do the value exchange of various things and how the mechanism of business and trades takes place over the course of history. So this is what we call the economic system, living beings, and the commodity and the service exchange mechanism, how it happens and how it changes through human beings that exist on Earth. So we did get to discuss about the human systems. Then we just discussed about the ecological system, how the human beings and plants and animals interacts with the various environments and the various the earth crust, the water cycle, the rains, and the changes that happens in the earth, and how it affects the living things and their and the living things and the lives of these things. Then we discuss about the economic systems, that the human being use in order to trade, and a human being use in order to do business, a human being use in order to exchange something for another, and how all these product and values and the services gets consumed by the human being over the period of time. So this is what we call the economic system. So now then there is something which is known as the social system. The living beings and their interaction with each other. As the human beings, we tend to interact, we tend to communicate with one another, and therefore the communication exists between our human beings. Now, communication doesn't really mean that we try to communicate through voices or through various languages. We can get to communicate through various signs and various gesture, and then we have a then we can discuss about building a relationship. If the communication happens, it would result in either creation of a relationship or creation of the relationship or to maintain a relationship or to make the relationship stronger. Then we have humanity, which is basically caring one person for the other. And human beings are basically a caring creature because generally it tends to care about other human beings. And how it interacts, how it built relationship is basically it's a built-in nature of human being to interact, to care, and to belong with one another. So this is something which we call relationship building or humanity. Then over the course of history, as the human being interacts, as the relationship builds, their various norms and customs and various culture emerges over the period of time, how they live, how they dress, how they cook, how they talk, what their various stories that they share. So it all comes under the cultural norms aspect. As the relationship with a human being grows over the period of time, so does the culture evolves and the culture emerge. Then we have political system.
in which the one of the tribe gets to choose its leader, and how the norms should be emerge, how what are the rules and regulations that should be imposed over the tribe or over the society emerges as a political system. And then we have juridical system, which deals with any inconsistency or any law-breaking activities that is done. Then there are system which deals with all these law-breaking and how the person can be held accountable for breaking all these laws. So these are basically the various system, political system, juridical systems, interaction, the relationship. So these all belongs to the social system, how the evolves as a culture, evolves as a social economic activities, and as a political activities, and as a human being. So this is something which is known as the social system, how the human being interacts with one another, how the relationship is basically built. So, and then if you get to think about all these systems, so we did discuss about the human being internal system, then we discuss about the ecological system, how the living being, which includes the human being, has its interaction with the environment, and then with the economic system, how the human being tend to trade or do business with one another and gets to exchange profit and various product and services. And then the social interaction, how the human being interact with one another, and how the in the form of culture, political and juridical system emerges. So think of life as one big system. Suppose if these people are the total population, represents the total population of the earth, then these entire populations are connected with an economic system, because all these people get to interact with one another in order to do business, in order to sell, in order to buy things, and that generates the revenue and that generates the profit. Every population, every person on the on this earth is involved one way or the other with the economic system. Then these same people are basically connected to a social system. They do get to interact with one another, they do get to communicate with one another, they do get to spend time with one another, they do get to talk with one another, and as a culture, as a social system, as a groups, they emerge and they form the social system. The same way, these people are connected with the ecological system. How they use the water, how they use the used to utilize the soil, how they grow the crops, and how they tend to change the land into fertile land, and how they develop the home and houses. So how they interact and how they use the earth resources in order to live in on this earth, and how the earth resources provide them the means to live a better life. So this is what we call the ecological systems. So all the population of the world is also connected to the ecological system. And last but not the least, they are also connected with the well-being of human, their internal system as well. If they get sick or if they get ill, there's something that needs to be done in order to bring the well-being of the human beings to a better level. So every human being has its internal system, and we have to make sure that the each and every one of us has to make sure that our health doesn't get deteriorated, and we live as a human being in a better form and in a better health. So the entire population of Earth is connected with the well-being, the health system of human being. They are connected with the economic system because they exchange the values and they do the business and various trades and transactions. They are also connected with the socially, they interact with one another, and they are also connected with the ecological system. They use the earth resources in order to make their lives better. So
The entire population of Earth, all the human beings, 7.8 billion people are basically connected with each and every system that exists on the Earth. So, but if we look at sustainability, usually sustainability is represented in interacting with the environment and making the environment better and not generating pollution and all that. So if we are taking a look from the only from the ecological point of view, then maybe we are looking at from the entire system from a keyhole. It means that we only the limited number of views or limited number of vision is basically there, and we may not be able to understand the entire cycle of this one big system that we call life. So we have to take a step back and look at the big picture, how all the human beings are connected with various systems. Any question, any query so far? Okay. थोड़ा सा मैं उर्दू में भी बता देता हूँ, but since you guys are actually graduate level student, so you should be able to understand the English. थोड़ा सा मैं आपको दोबारा बता देता हूँ. Sustainability क्या होती है? Sustainability life system क्या होते हैं? इंसान अपने इर्द गिर्द बहुत सारे निज़ाम पे मुश्तमिल होती है हमारी जिंदगी. एक तो अंदरूनी निज़ाम होते हैं जो हमारे जो जिस्म और उसके अंदरूनी साख्त के मुताबिक होते हैं, और दूसरे जो है वो बैरूनी जो अवामिल होते हैं जो हमारे जिस्म से के बाहर होते हैं, वो बेसिकली एक्सटर्नल ह्यूमन बींग्स के हवाले से निज़ाम होते हैं, सिस्टम्स होते हैं. इंटरनल ह्यूमन बींग्स जो है वो बेसिकली इंटरनल सिस्टम जो है हमारे जिस्म के अंदरूनी साख्त और उसके हवाले से अंदरूनी निज़ाम जो चल रहे हैं, जैसे निज़ाम तनफ़्फ़ुस, निज़ाम इन्हज़ाम, निज़ाम तौलीदी निज़ाम, और इसके अलावा जो है वो हमारे जो जो कुदरती जो हमारे जो जो सोच है, जो जो हमारे जज्बात हैं उससे रिलेटेड जो निज़ाम है, वो हमारे अंदरूनी जिस्म के निज़ाम के साथ जो है मुंसलिक होते हैं. इसके अलावा जो एकोलॉजिकल सिस्टम्स होते हैं वो बेसिकली वो होते हैं कि हम अपने माहौल से और जो जानदार हैं वो माहौल की किन किन चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं, जैसे पानी है या फिर जो है नबातात हैं या फिर सूरज है, हवा है, पानी है, जानदार किस तरह से उनको इस्तेमाल करते हैं और अपनी ज़िंदगी को किस तरह से बेहतर बनाते हैं. इन जानदार में इंसान भी शामिल है, जिसमें यह कि फूड चेंज होते हैं, जैसे कि जो है वो खुराक की कड़ी होती है जिसमें जो है इंसान जो है वो जो खाता है वो, या नबातात जो खाते हैं वो किसको खाते हैं, कौन सा जानवर किसको खाता है और वो किस तरह से पड़ता है, बढ़ता है और बड़ा होकर फिर उसके बाद मर जाता है, वो बेसिकली फूड साइकिल या फिर जो है लाइफ साइकिल जैसे हम बेसिकली कहते हैं. बॉटनी जो है वो बेसिकली या हैवानात जैसे हम कहते हैं, इल्मुल हैवानात या जिसे बॉटनी सॉरी जुआलॉजी इल्मुल हैवानात होता है और बॉटनी जो है नबातात होता है, इल्मुल नबातात यानी कि पौधों का इल्म जो है वो बॉटनी होती है और जानवरों का इल्म जो है वो जुआलॉजी होती है कि किस तरह से जानवर जो है वो किस तरह से दुनिया में चलते फिरते हैं या उनका जो है वो रहन सहन या उनका जो है जो तरीका है जिंदगी है वो क्या. अर्थ साइंसेस वो होते हैं कि जमीन के अंदरूनी साख्त में क्या क्या तब्दीलियां हो रही हैं, जब जब जलजले आते हैं या आतिशां पहाड़ पड़ता है या फिर ये कि जो है दरिया बनते हैं या फिर ये समंदर बनते हैं या फिर पहाड़ से बर्फ पिघलती है, तो किस तरह से जमीन में क्या तब्दीलियां आती हैं, क्यों दरिया खुश्क हो जाते हैं, क्यों जो है वो आबशार जो है वो सूख जाते हैं, या कब जो है आबशार दोबारा चलना शुरू हो जाते हैं, कब जो है वो जमीन के अंदर जो है वो जो जो तह है वो जो है तब्दील होना शुरू हो जाती है, तो ये सारा इकोलॉजिकल सिस्टम जो है बेसिकली होता है. इसके अलावा हम जो है वो इकोनॉमिक सिस्टम या माशियात से भी जो है मुंसलिक हैं. माशियात में जो है वो हमारा फाइनेंशियल सिस्टम या निज़ाम जिसे हम कहते हैं वेरियस सिस्टम जो कि जो है वो हमारा मालियाती निज़ाम जो है वो कारोबारी या फिर ये कि जो है वो कारोबारी निज़ाम या फिर ये कि जो है अगर हम कोई चीज़ जो है कोई मसनूआत बना रहे हैं तो उसको जो है वो हम बाजार में और जो है वो सारिफ तक जो है वो किस तरह से पहुंचाएंगे,
तो बेसिकली ये तमाम चीज़ें जो है वो हमारे माशी निज़ाम का जो है बेसिकली हिस्सा है। फिर उसके बाद सोशल सिस्टम, या जिसे हम कहते हैं माशरती निज़ाम, कि इंसान किस तरह से एक दूसरे से मिलता जुलता है, किस तरह से जो है वो रिश्ते कायम करता है, किस तरह से एक दूसरे से बात करता है, एक दूसरे का ख्याल करता है, किस तरह से जो है वो हमारे रस्म और रिवाज जो है वो वजूद में आते हैं, किस तरह से हमारा जो है वो पॉलिटिकल या समाजी जो निज़ाम है वो एग्जिस्ट करता है, और किस तरह से हमारा जो जो अदालत का निज़ाम है वो किस तरह से अदालती निज़ाम वो किस तरह से एग्जिस्ट करता है, और किस तरह से हम एक ह्यूमन बीइंग की तरह एक दूसरे से जो है वो वाबस्ता हैं। तो ये जो है वो बेसिकली निज़ाम है जो कि एग्जिस्ट करता है, जिसे हम माशरती निज़ाम जो है वो बेसिकली कहते हैं। अच्छा, हम ये कह रहे हैं कि दुनिया की तमाम आबादी वो इन तमाम निज़ामों से मुंसलिक है या कनेक्टेड है। ये तमाम आबादी जो है वो आपस में जो है वो माशी निज़ाम भी जो है से भी मुंसलिक है, यानी कि आपस में ये लोग जो है एक दूसरे का कारोबार, एक दूसरे से जो है वो चीज़ें खरीदते हैं, बेचते हैं, जिसकी वजह से कारोबार चलता है। ये तमाम लोगों जो है, जो दुनिया की तमाम आबादी है, ये जो है वो आपस में मिलते जुलते भी हैं, और आपस में जो है वो बहुत सारे जो है माशरती निज़ाम भी जो है कायम करते हैं, कल्चर या फिर जिसे हम कहते हैं कि वो तमद्दुन जो है वो बेसिकली कायम करते हैं। इसके अलावा जो है ये तमाम जो आबादी है वो ज़मीन के और वेरियस क्या कहते हैं माहौल से जो है आपस में जो है वो मुंसलिक है, और जो है ज़मीन के बहुत सारे वसाइल और ज़रायों को इस्तेमाल करते हुए जो है अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाती है। और ये तमाम जो आबादी है इनके अपनी जो है अंदरूनी जो सेहत है वो भी उसके अंदरूनी निज़ाम बेसिकली चल रहे हैं, यानी कि इनके तमाम हर एक का जो है वो अपना जो हेल्थ सिस्टम है या अपना जो सेहत का निज़ाम है, जो अपने अंदरूनी निज़ाम जो चल रहे हैं कि क्या कहते हैं वो वेरियस जो बहुत सारे निज़ाम जो है वो बेसिकली अंदरूनी तौर पे चल रहे हैं। लेकिन अगर हमने ज़िंदगी को एक बड़े निज़ाम की तरह नहीं देखा, और उसको हम जो है जो सस्टेनेबिलिटी जिसे हम कहते हैं, या माहौलियाती आगाही जिसे हम कहते हैं, अगर वो हम जो है सिर्फ एकोलॉजिकल सिस्टम को या फिर ये कि जो है माहौलियाती निज़ाम को हम देखते हुए अगर हम सिर्फ उस पर तवज्जो दें, तो ये जो है ये बिल्कुल वैसा होगा कि एक बंद कमरे के दरवाजे के सुराख में से आप जो है वो पूरे कमरे को, तो पूरा कमरा तो नज़र नहीं आता, यानी कि हमारा जो मतमाए नज़र है या फिर जो है हमारी जो जो कुव्वते बसात है वो सिर्फ जो है वो इस माहौलियाती निज़ाम पे जो है मरकूज़ होगी, और इसके तमाम जो जो पहलू हैं वो जो है उजागर नहीं होंगे। तो हमें जो है बुनियादी तौर पे जो है एक कदम पीछे हटके इस पूरे को एक मुकम्मल निज़ाम के तौर पे देखना होगा, और हमें ये देखना होगा कि हमारी जो आबादी है, जो इंसान है, वो कौन कौन से निज़ाम से कनेक्टेड है या कौन कौन से निज़ाम से मुंसलिक है, और हमारी एक हरकत जो है इन तमाम निज़ाम पे किस तरह से जो है असरअंदाज होती है। हाउ आर पॉपुलेशन एंड आर एक्ट इज इफेक्टेड इफ वी गेट टू एक्ट समथिंग एंड इफ वी गेट टू इंटरेक्ट विद ऑल दीज एनवायरमेंट। एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी, कोई सवाल? उसामा, आपको समझ में आया? सैयद अली और हैदर, आप लोग यहाँ पे हैं या जा चुके हैं? अगर कोई चीज़ समझ में नहीं है तो मुझे बता दें।
Okay. Query question. जी, बिल्कुल हैदर। जो इंटरनल ह्यूमन बीइंग या इंटरनल हेल्थ के हिसाब से जो अगर देखा जाए तो तमाम पॉपुलेशन जो है इस वक्त जो है वो कोरोना वायरस का शिकार है, और जिसकी वजह से हमारा जो जो इंटरनल या वेल बीइंग का जो सिस्टम है वो मुतासर है इस वक्त, ठीक है। जिसकी वजह से, क्योंकि हमारे इंटरनल ह्यूमन बीइंग का वेल बीइंग मुतासर है, जिसकी वजह से हमारा इकोनॉमिक सिस्टम भी मुतासर है, हमारा सोशल सिस्टम भी मुतासर है, हम रिश्ते हमारे जो है वो हम एक दूसरे से दूर होते चले जा रहे हैं, और ये कि एक दूसरे से मिल नहीं रहे हैं, एक्टिविटीज़ नहीं हो रही हैं, और हमारा इकोलॉजिकल सिस्टम भी जो है मुतासर हो रहा है। हम जो है वो ज़राए और वसाइल जो है वो ज़मीन के इतने बेहतर तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे, जिसकी वजह से पोल्यूशन वगैरह जो हो रही थी, जिसकी वजह से जो है वो हो सकता है कि ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। तो जो है बिंग सिस्टम का मतलब ये है कि इन तमाम पॉपुलेशन को हम जो है वो एक एक कॉमन निज़ाम के तवस्सुत से हमें जो है बेसिकली देखना है। आई होप कि आपको ये तमाम चीजें समझ में आ रही होंगी। दानियल साहब, वेलकम टू द क्लास। अली, आर यू स्टिल देयर? सैयद अली, आर यू हेयर? जी, इट अफेक्टेड ऑल दीज सिस्टम्स, कि कोरोना वायरस ने इन तमाम निज़ामों को जो है डिस्टर्ब कर दिया। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग, यही तो मैं कह रहा था। अच्छा, कि कोई भी एक अमल या कोई भी एक चीज अगर किसी एक निज़ाम में तब्दीली होती है तो जो है उसका बहुत दूसरे निज़ाम पे भी पड़ता है। तो इस वक्त हम बेसिकली ये देख रहे हैं कि ह्यूमन वेलबींग सिस्टम में बहुत बुरी तरह से असरअंदाज हुआ है कोरोना वायरस की वजह से, जिसका असर जो है इकोनॉमिक सिस्टम पे भी पड़ा है। सारी कारोबारी जो सरगर्मियां हैं वो जो है वो बंद हो गई हैं, हमारा सोशल इंटरेक्शन जो है वो एक दूसरे से खत्म हो गया है, और हम जो है वो इकोलॉजिकल सिस्टम से इंटरेक्ट नहीं कर रहे, हम जो है वो जाके पार्क में नहीं बैठ रहे, हम जो है वो प्लांटेशन हम जो है नहीं कर पा रहे हैं, या फिर ये कि जो है वो कुदरती मनाजिर को एंजॉय नहीं कर रहे, सैर व सियाहत हम जो है नहीं कर पा रहे हैं। तो बेसिकली एक सिस्टम जब मुतासर होता है तो उसका असर किसी ना किसी तरह से पड़ता है, या फिर इवन के जब जब इंसान जब एक हरकत करता है तो उसका असर इन तमाम सिस्टम्स पे पड़ता है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो ये एक रिपल है, यानी कि अगर देखा जाए तो जो है वो रिपल या एक लहर, बेसिकली कहते हैं जब आप ठहरे हुए पानी में कंकर डालते हैं या पत्थर डालते हैं, तो एक रिपल एक जो है वो एक दायरे की सूरत में एक जो है लहर जो है बनती है, जो कि फैलती चली जाती है। यानी कि ये बिल्कुल इसी तरह से है कि जब हम अपने आमाल, अपने जो काम के नतीजे में जब भी कोई हम काम करते हैं तो उससे एक रिपल क्रिएट होती है। ये रिपल जो है वो अच्छी भी हो सकती है, और ये रिपल जो है या फिर ये लहर बुरी भी हो सकती है। अगर हम कोई बुरा काम करते हैं या कोई ऐसी चीज करते हैं जो कि नुकसानदेह हो, तो जो है वो तो वो तमाम सिस्टम पे इस तरह से जो है मुतासिर होती है, एक लहर क्रिएट होती है जो कि इन तमाम सिस्टम्स को मुतासिर करती है बुरी तरह से। या फिर अगर हम कोई अच्छा काम करते हैं तो एक अच्छी लहर जो है वो जट होती है और एकदम अच्छे तरीके से मुतासिर करती है। एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी सो फार? वो अभी मैं बता रहा हूं कि इकोलॉजिकल सिस्टम को किस तरह से मुतासर कर सकते हैं। ओके, सो तो ये अगर आपने समझ में आ गया आपको कि इंसानी आबादी जो है वो मुख्तलिफ निजामों से मुंसलिक है, और हम जो है वो सिर्फ एक निजाम से जुड़े हुए नहीं है, बल्कि माशियाती माशी माशरती और जो है वो माहौलियाती और इंसान सेहती के निजाम से जो है वो कनेक्टेड है। इसके अलावा भी और बहुत सारे निजामों से हम कनेक्टेड होंगे या फिर मुंसलिक होंगे, लेकिन अभी फिलहाल जो है इसको इसी प्रस्पेक्टिव में देखा जाए तो बेहतर है। अच्छा, अपनी जिंदगी को इस तरह से रखना, नाउ लिसन केयरफुली, अपनी जिंदगी को इस तरह से रखना कि आप किसी भी निजाम में कोई भी डिस्टर्बेंस या कोई भी बिगाड़ ना पैदा कर सकें, या फिर
आपकी वजह से किसी सिस्टम में या कोई किसी निजाम में कोई बिगाड़ ना हो, उसको हम कहते हैं सस्टेनेबिलिटी। बात समझ में आई कि आपके किसी अमल से ना इकोनॉमिक सिस्टम आपका डिस्टर्ब हो रहा हो, ना सोशल सिस्टम डिस्टर्ब हो रहा हो, ना माहौलियाती ना एनवायरमेंट आपका डिस्टर्ब हो रहा हो, और ना ही आपकी अपनी हेल्थ डिस्टर्ब हो रही हो, तो इस तरह से जिंदगी को गुजारना या इस तरह से अपने तमाम सरगर्मियां अपनी एक्टिविटीज को रखने का नाम सस्टेनेबिलिटी है। यानी कि आप अपनी जिंदगी इस तरह से गुजारें कि आप इन तमाम चीजों में से किसी भी निजाम को डिस्टर्ब ना करें या फिर किसी निजाम में बिगाड़ पैदा ना करें। इम्प्रूव करने के लिए आप काम कर सकते हैं, लेकिन बिगाड़ पैदा नहीं होना चाहिए। इंक्वायरी एक दफा मैं फिर बता देता हूं, कि इन तमाम सिस्टम में अगर आपने कोई ऐसी काम किया जिससे जो है तमाम सिस्टम में बिगाड़ पैदा हुआ, तो वो सरगर्मी, वो एक्टिविटी जो है वो मुख्तलिफ निजाम में जो है बिगाड़ पैदा करेगी, वो नहीं होनी चाहिए। या फिर आपने कोई ऐसा काम किया कि वजह से एक लहर निकली जो कि तमाम निज़ाम को, तमाम सिस्टम्स को जो है उसने पॉजिटिवली इम्पैक्ट किया, तो वो बेसिकली एक अच्छी चीज़ है। लेकिन इस तरह से जिंदगी को गुजारना कि जो है आप अपनी जिंदगी इस तरह से गुजार रहे हैं कि इन तमाम निज़ाम में कोई डिस्टर्बेंस ना हो, कोई जो है बिगाड़ पैदा ना हो, तो इस तरह से जिंदगी गुजारने को कहा जाता है सस्टेनेबिलिटी। एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी? ओके, सो बल्दिया टाउन में अली एंटरप्राइज गारमेंट फैक्ट्री में 11 सितंबर 2012 में एक आग लगी थी, जिसकी वजह से 260 लोग जो है वो मर गए थे, इंतकाल कर गए थे, हलाक हो गए थे, और 46 लोग जख्मी हो गए थे। ये आग जिस वजह से लगी या किसने लगाई इस पर हम बहस नहीं करेंगे, लेकिन इससे असर क्या हुआ? क्या इंसान की जान, उसकी सेहत पे इसका असर हुआ? ऑफ कोर्स असर हुआ, क्योंकि 260 लोग मर गए और 46 लोग जो है वो सेहत के एतबार से जख्मी हो गए, ठीक है। लेकिन ना सिर्फ ये लोग मुतासिर हुए सेहत के हवाले से, बल्कि जो आसपास लोग जितने भी थे वो भी जो है मुतासिर हुए, उनके भी जिस्म में धुआं गया जिसकी वजह से उनकी सेहत जो है मुतासिर हुई, ठीक है। तो ह्यूमन लाइफ जो है या ह्यूमन हेल्थ सिस्टम जो है मुतासिर हुआ। फिर उसके बाद सोशल सिस्टम क्या मुतासिर हुआ? क्या लोगों के जो रिश्ते और रिश्तेदार या एक दूसरे से मिलना जुलना या फिर एक दूसरे से इंटरेक्शन, क्या वो मुतासिर हुआ? डेफिनेटली हुआ, क्योंकि जो है जो लोग इस फैक्ट्री में काम करते थे जो मर गए, उनकी उनकी बेवाओं, उनके बच्चे यतीम हो गए, तो उनका एक सोशल सिस्टम जो है वो जो है तबाह हो गया या मुतासिर हुआ बुरी तरह से। फिर उसके बाद सिस्टम तबाह हुआ, माशी निजाम जो है तबाह हुआ, क्योंकि ये फैक्ट्री जो है वो गारमेंट प्रोड्यूस करती थी और गारमेंट प्रोड्यूस करते के साथ साथ एक्सपोर्ट करती थी, और फिर इन सब लोगों को जो है तनख्वाहें मिलती थी, ये घर जाते थे, चीजें खरीदते थे, अपने गुजर बसर करते थे। तो इकोनॉमिकल सिस्टम जो है वो इसकी वजह से तबाह हुआ, और इकोलॉजिकल सिस्टम में आलूदगी हुई इसकी वजह से, डेफिनेटली हुई, क्योंकि जब आग लगी तो बहुत सारा धुआं जो है वो माहौल में गया, जो आसपास के लोग थे उनकी सेहत मुतासिर हुई, माहौल में जो है कार्बन डाइऑक्साइड गई जिसकी वजह से जो है वो पौधे नबातात वगैरह सब मुतासिर हुए, आलूदगी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ी। तो अगर देखा जाए तो इस एक आग लगने की वजह से ये तमाम सिस्टम जो है वो मुतासिर हुए बुरी तरह से। ये बात समझ में आई? दानियाल, आपको क्या चीज समझ में नहीं आ रही मुझे बताएं।
ओके तो बेसिकली जो जो लाइफ सिस्टम था वो बेसिकली मुतासिर हुआ, राइट? अच्छा, इसके साथ फिर ये कि अगर कोई स्मोकिंग करता है तो उससे क्या उसका जो सेहत का निज़ाम जो चल रहे हैं, जो अंदरूनी सिस्टम चल रहे हैं, क्या वो मुतासिर होते हैं? क्या सोशल जो इंटरेक्शन या उसके रिलेशनशिप हैं, क्या वो मुतासिर होते हैं? क्या इकोनॉमिकल सिस्टम मुतासिर होता है? ठीक है, अगर कोई सिगरेट वगैरह पीता है तो उसके हवाले से कितने लोग मुतासिर होते हैं, या उसका जो है वो जो निज़ाम है वो माशी निज़ाम जो है वो किस हद तक मुतासिर होता है, और एकोलॉजिकल सिस्टम क्या माहौल जो है वो किस हद तक मुतासिर होता है? तो अगर देखा जाए तो जो है सिगरेट पीने की वजह से ये तमाम सिस्टम जो है वो मुतासिर होते हैं, इन अ नेगेटिव वे, बुरे तरह से मुतासिर होते हैं, राइट? तो इफेक्ट्स ऑन एनवायरनमेंट, इसी तरह से कहने की बात यह है कि माहौलियाती आलूदगी का असर जो है वो माहौल पे क्या पड़ता है। तो यानी कि इफेक्ट ऑन द एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी का हमने कहा था कि अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जो कि जो है वो गैर मुनासिब होता है, और कोई बुरा काम करते हैं जिसकी वजह से बाकी सारे सिस्टम भी मुतासिर होते हैं, जरूरी नहीं कि आपके काम से जो है वो एक सिस्टम मुतासिर हो, बल्कि और भी बहुत सारे सिस्टम मुतासिर हो सकते हैं। हो सकता है कि उनका असर कम हो, लेकिन बुनियादी तौर पे जो है वो तमाम सिस्टम जो है वो मुतासिर होंगे, राइट? तो अगर कोई काम बुरा होता है तो उसका असर जो है सारे सिस्टम पे पड़ता है, और अगर कोई काम अच्छा होता है तो उसका असर सब पे अच्छा पड़ता है। तो बुरे की एग्जाम्पल हमने जो है आपको बता दी थी कि अगर आग लगती है तो ये सारे सिस्टम मुतासिर हुए हैं, स्मोकिंग करते हैं तो ये सारे सिस्टम मुतासिर होंगे। तो इसी तरह से एनवायरमेंट में अगर हम पोल्यूशन क्रिएट करें, प्लास्टिक का जो है वो क्या कहते हैं इस्तेमाल बहुत ज्यादा है जमीन पे, और समंदरों में जो है वो बहुत ज्यादा करप्शन या फिर डिस्टरबेंस जो है वो फैलाई हुई है, हम जो है वो कचरा जो है प्रॉपरली रिसाइकल नहीं कर रहे, फेंक रहे हैं, जिसकी वजह से लैंडफिल्स जो है वो बहुत सारा समंदर में और जमीन पे जो है वो असरअंदाज होता है, जमीन के एकोलॉजिकल सिस्टम मुतासर होते हैं, नबातात मुतासर होते हैं, जो जानवर वहां पे एग्जिस्ट करते हैं, जो चूटियां कीड़े मकोड़े वो सब जो है मुतासर होते हैं, तो एक पूरा निज़ाम जो है वो डिस्टर्ब होता है। इसी तरह से करप्शन ऑन द लैंड, जब जो है कचरा जो है वो मौजूद होता है जमीन पे, तो जो है उसकी वजह से बहुत सारे टॉक्सिक केमिकल जो है वो जमीन के अंदर चले जाते हैं, जिसकी वजह से माहौल और जमीन के अंदरूनी साख्त और जो केमिकल्स अंदर जाते हैं वो वहां पे कोई चीज उगने नहीं देते, वहां पे पौधे जो है वो नहीं वो उग सकते, जो जो कीड़े मकोड़े हैं, जो जो छोटे छोटे जो कीड़े या फिर छोटे छोटे जो जानवर हैं वो जो है वो इन माहौलियाती आलूदगी या माहौलियाती गंदगी से जो है मुतासिर होते हैं बुरी तरह से। इन गंदगी से इंसान भी मुतासिर होते हैं, क्योंकि वो ताफून जो है उठता है, और ये कि जो है यहाँ पे कोई आता नहीं, और जो है चीजें जो है वो खराब होना शुरू हो जाती हैं, हमारी सेहत खराब होना शुरू हो जाती है। ये पाकिस्तान चौक की एक तस्वीर है जहां पे जो है वो कचरे के ढेर लगे हुए हैं और कोई सफाई करने वाला नहीं है। हैदर, सिगरेट पीने से जो है वो इकोनॉमिकल सिस्टम तबाह होता है, अगर आपकी सेहत अच्छी होगी तो जो है वो आप बाकी सारी चीजें कर सकेंगे, अगर अगर सेहत बुरी होगी सिगरेट पीने से, जो कि एक नोन फैक्ट है कि सिगरेट पीने से जो है सेहत बुरी तरह से मुतासर होती है, सिर्फ सिगरेट बनाने वालों को फायदा होता है, बाकी सारी दुनिया को नुकसान होता है इससे, क्योंकि सिगरेट के छोटे छोटे जो टुकड़े होते हैं वो जमीन पे पड़े हुए होते हैं, माहौल में आलूदगी फैल रही होती है, आपका इंटरनल निज़ाम जो है वो मुतासर होता है, आप किसी के पास बैठते हैं तो आपके पास से बदबू आती है, तो ये सारी चीजें जो है वो आपका जो है वो डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रही होती है। तो करप्टिंग द लैंड या करप्शन ऑन द लैंड जो है वो बेसिकली हम जो है खुद अपने हाथों से अपने माहौल को तबाह और बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है? समंदरों में भी हमने इतना कचरा फेंका हुआ है, ये सारे प्लास्टिक की चीजें हैं, ये सारे जो है वो चीजें हैं जो कि बेकार चीजें हम जो है इस्तेमाल करके फेंक देते हैं, और भूल जाते हैं कि जो है ये कहीं जाके जमीन में जो है वो कहीं कचरे के तौर पे जो है वो
डंप हो रही होंगी, जिसकी वजह से कोस्टल लाइफ, जो समंदरी और जो आबी और जो बर्री जो मखलूकात हैं वो मुतासर होती हैं। इनके पेट के अंदर से प्लास्टिक के टुकड़े जो है निकलते हैं, ये इनकी जो कछुए की नस्लें हैं वो मर रही होती हैं, मछलियाँ मर रही होती हैं, जो सीगल हैं वो जो है मुतासर हो रही होती हैं बुरी तरह से। ये कछुआ आप देखें कि प्लास्टिक की थैली जो है वो खा रहा है, और जो है वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि समंदर के अंदर इतना प्लास्टिक, इतना कचरा है कि जो है वो लोग जो जो व्हेल मछलियाँ हैं वो मर रही हैं, जो मछलियाँ नस्ल रंग नस्ल की वो मर रही हैं। तो ये तमाम मछलियाँ जो है वो मरना शुरू हो गई हैं सिर्फ इस वजह से क्योंकि हमने जो है गंदगी समंदर में और जो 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 जमीन है उस पर डालना शुरू कर दिया। लाखों करोड़ों की तादाद में मछलियां जो है वो समंदर पे जो है वो आ रही हैं, और जो है मछलियां मरना शुरू हो रही हैं इस वजह से क्योंकि जो है हम जो जो दरिया है, जो समंदर है, उसको पोल्यूट करने लगे हैं, उसको उसको जो है वो हम जहरालूद बनाना हमने शुरू कर दिया है अपनी चीजें फेंक फेंक के। और कोई निज़ाम ऐसा नहीं है कि जो है ये इस तरह चीज़ों को जो है वो बेहतर कर सके और हमें दोबारा वापस अपनी अच्छी जिंदगी और अच्छे माहौल की तरफ जो है वो लेके जा सके। ये एक ऐसा सर्कल स्टार्ट हो गया जो कि बहुत ही खतरनाक सर्कल है। इसका असर जो है वो इंसानी सेहत पे भी पड़ रहा है। एयर पोल्यूशन की वजह से हेडेक होता है, रेस्पिरेटरी हमारी सांस की तकलीफें बढ़ रही हैं, नज़ला जुकाम खांसी जो है बढ़ रहा है, बैक्टीरिया और वाटर पोल्यूशन की वजह से हमारा इंटेस्टाइन है, जो हमारे जो निज़ाम है, जो पेट का निज़ाम है वो मुतासर हो रहा है। पेस्टिसाइड्स का स्प्रे जो हम जो चीज़ें खाते हैं उस पर पेस्टिसाइड्स का स्प्रे होता है जो कि जो है वो नौजिया और स्किन इरिटेशन वगैरह उस पर असर होता है। तो ये तमाम माहौलियाती आलूदगी का डायरेक्टली हमारे फिजिकल हेल्थ पे जो है असर जो है मिजेस होना शुरू हो जाते हैं, दांत जो है एसिडिटी शुरू हो जाती है, बहुत सारी चीजें जो है वो हम अपने ही हाथों से अपनी ही जिंदगियों को तबाह कर रहे हैं। तो इफेक्ट ऑन हेल्थ जो है वो बेसिकली ये है। ये एक ऐसी चीज है जो है हमें रोक देना चाहिए। ठीक है, जी जी सब जगह ऐसे ही ढेर हैं कचरे के। जी जी बिल्कुल, कि जो है वो बेसिकली कि इन कंपनियों से रिश्वत लेके जो है वो उनको है वो सर्टिफिकेट देती है कि जो है ये कोई पोल्यूशन क्रिएट नहीं कर रहे, जिसकी वजह से जिसका सारा जो हमारा जो निज़ाम है वो मुतासर हो रहा है। अच्छा, सो व्हाट इज द सॉल्यूशन, इसका हल क्या है? सॉलिड वेस्ट प्रॉब्लम, बेसिकली जो पोल्यूशन क्रिएट हो रही है इसका हल जो है वो बेसिकली क्या है? इसका हल जो है वो बेसिकली ये है कि एहसास, रियलाइजेशन। हजरत अली करमुल्लाह वजह का कौल है कि इंसान की अहमियत उतनी होती है जितना उसमें एहसास जिम्मेदारी होता है। अगर किसी के अंदर से एहसास जिम्मेदारी खत्म हो गया है तो उस इंसान की कदर कीमत जो है वो सिफर हो गई है, वो अब इंसान कहलाने के लायक नहीं है। ठीक है, तो बेसिकली अगर आप में एहसास है कि कोई चीज गलत हो रही है तो मुझे खुद से ये चीज सही करनी है, या खुद से मेरे अंदर एक एहसास होना चाहिए, एक जमीर मुझे जो है झिझोड़ना चाहिए कि जो है ये मैं काम जो कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ, मुझे गलत काम नहीं करना चाहिए, मुझे सही काम करना चाहिए। तो ये एहसास अगर आपके अंदर मौजूद है तो उसका मतलब ये है कि आपकी कुछ वैल्यू है, कुछ कदर है। अगर ये एहसास आपके अंदर से मर गया है, अगर सिग्नल तोड़ते हुए आप चले जाते हैं, अगर कचरा फेंकते हुए आप महसूस नहीं करते, एहसास नहीं करते कि जो है ये कचरा जो है वो हो सकता है कि कोई जानवर को बिल्ली खा ले और वो मर जाए, और जो है कि सिर्फ अपनी जिंदगी को देखते हैं और ना माहौल का ख्याल करते हैं, ना रिश्तों का ख्याल करते हैं, ना ही जो है वो जानवरों का ख्याल करते हैं, ना इंसानों का ख्याल करते हैं, तो जो है वो ऐसे इंसान से जो है इंसान कहलाना जो है वो बेहतर नहीं है। वो फिर वो ऐसा इंसान नहीं है, बल्कि जानवर उससे ज्यादा बेहतर है। ओके
ओके जैसे हमने कहा था कि अगर आप कोई अच्छा काम करते हैं तो जो है उसके अच्छे असरात होते हैं, उसका इकोनॉमिक सिस्टम, उसका सोशल सिस्टम, उसका इकोलॉजिकल सिस्टम और उसका हेल्थ सिस्टम जो है वो अच्छी तरह से मुतासर होता है और अच्छा होता है। तो इसकी एक एग्जांपल ये है कि अगर आप सेब का दरख्त लगाते हैं या कोई किसी चीज का दरख्त लगाते हैं, आम का दरख्त लगाते हैं, किसी चीज का दरख्त लगाते हैं, तो इससे बेनिफिट्स या इससे फायदा किसको होगा? क्या इंसानी निजाम, उसकी सेहत जो है वो अच्छी होगी? ऑफ कोर्स अगर कोई सेब खाएगा तो उसका वो उसमें आयरन होता है, वो आपके अंदर बिल्ट इन आपके इम्यून सिस्टम को जो है वो स्ट्रांग करता है, बूस्ट करता है, आपकी सेहत अच्छी रहती है, आपके अंदर जो है वो क्या कहते हैं एनर्जी आप बेसिकली देता है, तो आपका हेल्थ सिस्टम जो है वो पॉजिटिवली इफेक्ट होगा। सोशल सिस्टम पॉजिटिवली इफेक्ट होगा कि जब आप सेब आप जो है वो ले किसी को आप तोहफे के तौर पे उसकी सेब की पेटी देंगे या आम की पेटी देंगे तो आपका उनसे रिश्ता जो है वो मजबूत हो जाएगा। तोहफे देने लेने से जो है मोहब्बतें बढ़ती हैं, यह हमने सबने सुना होगा। तो अगर आप यही जो इवन के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अगर तुम कोई पौधा लगाओ तो ऐसा पौधा लगाओ जो कि फलदार पौधा हो, इवन के जंगों में भी जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काटना या नुकसान ना पहुंचाना। तो फलदार जो दरख्त है या फलदार जो पौधा है वो अगर आप लगाएं तो उसका असर जो है वो सोशियोलॉजिकली या माशरती तौर पे भी जो है वो बेसिकली उसका पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है कि लोग एक दूसरे के करीब आते हैं, रिश्ते मजबूत होते हैं, एक दूसरे से जो है वो मोहब्बतें बढ़ती हैं। फिर इकोनॉमिकल इम्पैक्ट भी उसका पॉजिटिव होगा। अगर आप सेब को लेके जो है बेचना शुरू कर दें या इसको एक्सपोर्ट करना शुरू कर दें तो आपकी इकोनॉमी जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगी। इकोलॉजिकल सिस्टम्स पे इसका फायदा होगा क्योंकि माहौल जो है वो बेहतर हो जाएगा। ये सेब ना सिर्फ आप खाएंगे बल्कि ये कि जो है चरिंद परिंद जो है वो सब खाएंगे, और ये कि जो है इसके एक बीच से एक दूसरा जो है सेब का दरख्त जो है वो खड़ा हो जाएगा, और इस तरह से जो है माहौल की आलूदगी जो है वो खत्म होना शुरू हो जाएगी, जो चरिंद परिंद है उनको खुराक मयसर होना शुरू हो जाएगी। तो इकोलॉजिकल सिस्टम भी बहुत पॉजिटिवली इसका इम्पैक्ट होगा, राइट? तो यानी एक आपने काम किया जो कि अच्छा है तो उससे जो है वो ये तमाम सिस्टम जो है वो पॉजिटिवली इम्पैक्ट होंगे, और जो है वो बिल्कुल इसी तरह से है कि जिस तरह से आप एक पॉजिटिव काम करते हैं तो एक लहर निकलती है और तमाम सिस्टम को पॉजिटिवली इम्पैक्ट करती है, ठीक है? तो एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी? जी हाँ, बिल्कुल। कि हमने जो है बाय डिफॉल्ट हमारे अंदर एहसास जो है वो मर गया है। हम जो भी कुछ काम करते हैं हम ये सोचते समझते भी नहीं हैं कि हमारा ये काम कितने निजाम को नुकसान पहुंचा रहा है। एहसास बिल्कुल कंट्रीज में है, लेकिन बात यह है कि बेसिकली हम इल इनटॉलरेंट हो गए हैं, यानी कि हमारे अंदर कुव्वते बर्दाश्त और कुव्वते एहसास जो है वो खत्म हो गया। हम जो है वो कोशिश ये करते हैं कि जो है वो सिर्फ अपना फायदा देखें, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि जो है वो अब इवन के आज के दौर में अगर आप देखें तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि जो है घरों में राशन तकसीम करने के लिए जो है उन्होंने अपने जो है वो जो 2005 में या फिर जो है सैलाब जदगान के हवाले से जो है मदद करते हैं, जो एडी फाउंडेशन है वो बहुत जो है अच्छा काम कर रही है। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि जो है वो बेसिकली बहुत अच्छे लोग है। हुकूमत बेहतर हो जाए, सिर्फ ऐसे निजाम आ जाएं जो कि इंसान को सही डायरेक्शन में लेके चले जाएं, तो फिर जो है वो इंसान जो है बाय डिफॉल्ट सारी चीजें सही करना शुरू कर देंगे। लेकिन बात यह है कि तालीम आम हो, एक दूसरे से हम प्यार खुलूस मोहब्बत से बात करें, एक दूसरे से मिल के रहें, एक दूसरे से जो है वो एक दूसरे को रोके टोकें और कुव्वते बर्दाश्त हो, सही तरबियत हो, तो जो है ये तमाम जो है चीजें बेहतर हो सकती हैं। लेकिन बात यह कि ना निजाम सही है, ना पॉलिटिकल सिस्टम सही है, ना ही वो सोशल सिस्टम सही है, ना जुडिशियल सिस्टम सही है, ये तमाम सिस्टम इस वजह से खराब है क्योंकि जो है ना अहल इंसान जो है वो
एक ऐसी कुर्सी पे बैठा है जिसके लिए जो बंदा अहल था तो उसको हटा के वो बैठा हुआ है, जिसको ना कुछ आता है और वो सिर्फ इसलिए आया है ताकि वो जो है वो सिर्फ अपना फायदा कर सके और बाकी तमाम निज़ाम को जो है वो खराब कर सके। लाइफ सिस्टम जो है, जैसे हमने कहा कि जो है वो इस तरह से जो है वो मुतासर होता है, वी हैव टू टेक ड्रास्टिक स्टेप्स, हमें जो है बहुत ड्रास्टिक स्टेप्स जो है वो लेने होंगे। जो हमें बेसिकली ये देखना है कि यूएस जो कि 5% दुनिया की आबादी है, वो 32% जो है दुनिया का कचरा जो है वो प्रोड्यूस करता है, 32%, 32%, यानी कि दुनिया की 5% पॉपुलेशन इज प्रोड्यूसिंग 32% ऑफ द वर्ल्ड वेस्ट, जो कि 262 मिलियन टन है, मेट्रिक टन है, कि 262 मिलियन टन का कचरा सिर्फ जो है यूएस में जो है वो किया जाता है। और वो जो है उनकी जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है, वो जो है इस कचरे को और इस चीजों को कंट्रोल नहीं कर पा रही है। जो उनके माहौलियाती जो एजेंसी है वो जो है 80%, अभी आगे हम आपको बताएंगे कितने परसेंट जो है वो बेसिकली रिसाइकल होता है और कितने परसेंट नहीं होता, वो आगे चल के हम आपको बताएंगे, लेकिन दीज आर एक्चुअली बेसिकली द रेशो। अब आप सोचेंगे कि इसका पैकेजिंग से क्या ताल्लुक है, इसका पैकेजिंग से बहुत गहरा ताल्लुक है, जो कि अभी हम आपको बताएंगे। म्यूचुअल बेनिफिट्स भी होते हैं ऑफ कोर्स, बिल्कुल सही बात है। अच्छा आगे चलते हैं, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, कोई सवाल, ऐसी चीज। जी मैंने बेसिक से समझाया ताकि सब लोगों को समझ में आ जाए। अच्छा व्हाट हैपेंस व्हेन यू थ्रो अवे द वेस्ट, जब हम कचरा फेंकते हैं, या फिर कचरा चाहे वो कागज हो, चाहे वो प्लास्टिक हो, चाहे वो क्या कहते हैं खाने पीने की चीज हो, जब हम फेंकते हैं तो होता क्या है, सिर्फ 25.8% वो चीज जो है वो रिसाइकल होती है, दोबारा इस्तेमाल करने के काबिल होके मुख्तलिफ निजाम सिस्टम से गुजर के या रिसाइकल प्रोसेस से गुजर के फिर दोबारा वो चीज जो है वो बनाई जा सकती है, लेकिन ये सिर्फ 25% जो है वो एक एस्टिमेटेड वेस्ट के मुताबिक यूएस प्रोटेक्शन एजेंसी के रिसाइकल की वो स्टेटिस्टिक है उसके मुताबिक है। 8.9% जो है कंपोजिटिंग या फिर जो है वो गल सड़ती है, 12% उसको जला के एनर्जी जो है वो हासिल की जाती है, 12.8%, लेकिन 52.5% वो जमीन में कचरे के तौर पे पड़ी रहती है, लैंडफिल्स होती रहती है। ये एक बहुत बड़ा जो है बहुत बड़ी अमाउंट है, एक बहुत बड़ा कचरा है कि जो है साइकिल नहीं होता और जो कि जमीन पे एज अ कचरे के तौर पे जो है रहता है। 52.5, विच मीन्स 52.5% ऑफ द वर्ल्ड वेस्ट और कचरा इज बेसिकली इज फिल्ड ऑन लैंड, जमीन के ऊपर जो है वो इस कचरे के तौर पे डाल दिया जाता है। और हमने देखा है कि अफ्रीका में और जो है वो इवन कि यूनाइटेड स्टेट में और मुख्तलिफ जगहों पे कचरों के बहुत बड़े बड़े पहाड़ एग्जिस्ट करते हैं और जिनको जो है वो उठाने वाला कोई नहीं है। अगर हमने ये सिलसिला जारी रखा तो हम जो है जमीन में हमारे यहाँ कचरा ज्यादा हो जाएगा और रहने के लिए जगह जो है कम हो जाएगी, जिसकी वजह से डायरेक्टली हमारी सेहत जो है वो बहुत बुरी तरह से जो है मुतासर हो जाएगी। अच्छा ये देखें, वॉट आर प्लास्टिक यूज फॉर, जो दुनिया में जितने भी अव्वल तो प्लास्टिक जो बनती है वो जो है बनती है आपके पेट्रोल से, आपके ऑयल से, जमीन से जो ऑयल निकलता है उससे प्लास्टिक बनती है, उसका जो वेस्ट जो निकल जाता है ऑयल इस्तेमाल करने के बाद, वो उसका जो वेस्ट और बाई प्रोडक्ट होता है उससे जो है वो प्लास्टिक बनती है। तो प्लास्टिक दुनिया में जितनी भी बनती है उसमें 35.9% पैकेजिंग इस्तेमाल होती है, प्लास्टिक पैकेज करने के लिए, प्रोडक्ट को बंद करने के लिए, प्रोडक्ट की पैकेज बनाने के लिए 35.5 और 36% जो है पैकेजिंग में इस्तेमाल होती है, बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन में 16% भी जगह पे इस्तेमाल होती है, लेकिन 35.9% दुनिया की प्लास्टिक सिर्फ
पैकेजिंग और प्रोडक्ट पैकेजिंग में इस्तेमाल होती है। और पैकेजिंग एक दफा हम खोल लेते हैं, चीज इस्तेमाल कर लेते हैं, तो उसको फेंक देते हैं और फिर वो दुनिया में एज अ कचरे के तौर पे जमीन के ऊपर जो है वो रहती है, नॉन बायोडिग्रेडेबल रहती है, गलती सड़ती नहीं है, जमीन का हिस्सा नहीं बनती। अच्छा आगे चलते हैं। प्राइमरली प्लास्टिक प्रोडक्शन बाय इंडस्ट्री सेक्टर 2015 में अगर देखा जाए तो पैकेजिंग इंडस्ट्री में, पैकेजिंग में जो प्लास्टिक इस्तेमाल होती है उसमें प्लास्टिक 146 मिलियन टन जो है वो प्लास्टिक इस्तेमाल होती है। अप्रोक्सीमेटली 380 मिलियन टन ऑफ प्लास्टिक इज प्रोड्यूस वर्ल्ड वाइड ईच ईयर, यानी कि सालाना 380 मिलियन, आप ये समझ लें कि 3 अरब 80 करोड़ टन प्लास्टिक जो है वो सिर्फ दुनिया में इस्तेमाल होती है पैकेजिंग के लिए। और पैकेजिंग इस्तेमाल करने के बाद वो फिर जमीन पे जो है वो लैंडफिल्ड के तौर पे जो है वो जमीन के ऊपर फेंक दी जाती है। बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन में 65 मिलियन टन और दूसरे सेक्टर में 59 मिलियन टन, यानी कि जो माहौल की आलूदगी का सबसे ज्यादा असर जो है वो पैकेजिंग इंडस्ट्री और प्रोडक्ट की पैकेजिंग में जो है वो इस्तेमाल होती है प्लास्टिक, और जिसकी वजह से जो है माहौल में आलूदगी पैदा होती है। ये दिल दहला देने वाले जो है वो हकायक हैं। दीज आर बेसिकली द फैक्ट विच कैन टेक योर फ्लोर आउट ऑफ योर फीट, कि आपके पैर तले जमीन निकाल देने के लिए जो है हकायक जो है वो काफी है कि जो है आपकी पैकेजिंग इंडस्ट्री, आपके प्रोडक्ट की जो पैकेजिंग है, जो हम पैकेजिंग एंड डिजाइन हम बेसिकली पढ़ रहे हैं, उसका कितना बड़ा हिस्सा प्लास्टिक और आपकी माहौल की आलूदगी में जो है वो कंट्रीब्यूट करता है। इट्स शॉकिंग, इट्स वेरी शॉकिंग। और ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो है ये देखें, ग्लोबल प्लास्टिक वेट बाय डिस्पोजल, कि जब हम प्लास्टिक फेंकते हैं तो उसमें सिर्फ आप ये समझ लें 58% जो है वो डिस्कार्ड हो जाता है, यानी कि लैंडफिल हो जाता है। सिर्फ जो है आप ये समझ लें कि 20-30% जो है वो इंसिनरेटेड, यानी कि उसको जलाया दिया जाता है, और जो है आप ये समझ लें कि 15-20% जो है वो सिर्फ रिसाइकल होता है। ये कुछ फैक्ट हैं जो कि जो है इंशाल्लाह हम, अच्छा एक और एक चीज, एक फैक्ट मैं आपको बता दूं। एक ऑडिट हुआ था, एक सर्वे हुआ था जो कि ब्रेक फ्री फ्रॉम प्लास्टिक एक ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि जो है जिसमें 848 क्लीन अप इवेंट्स किए, यानी कि साफ करने बहुत सारे जो है उन्होंने एक्टिविटीज की, जो कि 51 कंट्रीज में उन्होंने की और 6 बर्रेआजमों में उन्होंने की। 72,541 लोग उसमें वॉलेंटियर शामिल थे, और उन्होंने मुख्तलिफ जगह से, बीच से, सिटी से, और पाथवे से, मुख्तलिफ जगहों से जो है कचरा उठाया, और उन्होंने सैंपल कलेक्ट किए कि कचरा कौन कौन सा कचरा है। मुख्तलिफ जगह से वो उठाते थे, 72,500 मुख्तलिफ जगहों से पूरी दुनिया से, और ऑर्गेनाइजेशन ने, वॉलेंटियर ने 475,000 पीसेस ऑफ प्लास्टिक अराउंड द वर्ल्ड कलेक्ट किए, कि तकरीबन जो है 4.5 लाख जो है वो टुकड़े जमा किए प्लास्टिक के। और ये मौजूद है वो कोको कोला कंपनी के प्लास्टिक के बॉटल्स के टुकड़े, जो कि 11,732 जो है टुकड़े जो है वो उन्होंने देखे, कि जो है जो हमने क्या कहते हैं 4.5 लाख जो टुकड़े इकट्ठा किए थे, उसमें से 11,732 टुकड़े जो है वो सिर्फ कोको कोला कंपनी के बॉटल के थे, और जो 37 कंट्रीज से जो है कलेक्ट किए गए थे। फिर उसके बाद 4,846 टुकड़े जो है वो, जो कि 31 कंट्री से कलेक्ट किए, वो नेस्ले कंपनी के वाटर बॉटल्स के थे। फिर उसके बाद 3,362 टुकड़े जो कलेक्ट किए, जो कि 28 कंट्री से कलेक्ट किए, वो पेप्सी बॉटल कंपनीज के थे। इसके अलावा और भी बहुत सारी कंपनीज के थे, लेकिन सबसे बड़ा पोल्यूशन क्रिएट करने वाला दुनिया के जो ब्रांड है वो कोको कोला है। कोको कोला, जहां पे भी आप प्लास्टिक रखेंगे देखेंगे, डंप आप देखेंगे, वहां पे कोको कोला की बॉटल आप जरूर देखेंगे। शॉकिंग फैक्ट, हैरत अंगेज फैक्ट।
बिल्कुल न्यूज़ चैनल इन चीज़ों को हाईलाइट नहीं करती, लेकिन मैं आपको जो है हाईलाइट कर रहा हूँ ये। चले, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफ़ी है। सस्टेनेबिलिटी, पोल्यूशन, इस तरह से जो है वो दुनिया में पोल्यूशन बनाने का जरिया बनती है, इसके हवाले से जो है ये मैंने आपको ये सब चीज़ें बताई हैं। अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई है तो प्लीज़ जो है मुझसे रब्ता कायम करें, मुझे चीज़ें बताएं, समझाएं, और फिर भी समझ में नहीं आ रही है तो मुझसे जो है वो आप वो कर लीजिए, रब्ता कर लीजिए, और फिर उसके बाद हम जो है वो मज़ीद हम चीज़ें जो है वो डिस्कस करेंगे। लेकिन प्लीज़ ट्राई टू रिमेम्बर कि जो है हाथ का फेंका हुआ कचरा जो है वो कहीं गायब नहीं हो जाता है, वो दुनिया में कहीं ना कहीं किसी ज़मीन पर ज़रूर पड़ा हुआ आपको मिलेगा, जिससे जानवर भी मुतासर होंगे, ज़मीन की नबातियात भी मुतासर होगी, ज़मीन का सॉइल भी मुतासर होगा, लोगों की सेहत भी मुतासर होगी, और जो है वो बहुत सारी चीज़। एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी सो फार? अगर नहीं है तो चलें आज का सेशन हम खत्म करते हैं। आई होप कि आपको आज का सेशन जो है वो समझ में आया होगा और